Matthew 28 verse 11. मत्ती का 28वां अध्याय उसका 11वां वचन. You know sometimes we read bank account numbers, we read bank, बोले भाई तूने 10 रुपये कम दिया. You know all that stuff, but we don't go for the word. कभी-कभी देखिए बैंक अकाउंट के नंबर को हम पढ़ते हैं, देखिए. जाने दो. उसे बहस भी करते हैं. पास रवि बहुत अच्छा आदमी. Matthew 28 verse 11. Please Bible लेके आइए. पढ़ो पढ़ो. मत्ती का 28वां अध्याय उसके 11वें वचन में पढ़ेंगे. Matthew 28 and verse 11. मत्ती का 28वां अध्याय 11वें वचन में. Now while they were going, behold, some of the guard came into the city and reported to the chief priest all the things that had happened. देखिए वचन में लिखा है, वे जा ही रही थीं कि पहरुओं से, पहरेदारों में से कुछ ने नगर में आकर पूरा हाल प्रधान याजकों से कह सुनाया. Now please understand this. और ध्यान से समझिए. That these were the guards that had witnessed the resurrection of Jesus. देखिए ये वे पहरेदार थे जिन्होंने यीशु के पुनरुत्थान को देखा था. They had seen the angel rolling back the stone. और उन्होंने देखा था स्वर्गदूत को आकर पत्थर को लुढ़काते हुए. They had experienced the earthquake. और उन्होंने भूकंप का अनुभव किया था. But despised, despite knowing the truth. और देखिए सच्चाई को जानने के बावजूद भी. Despite experiencing the truth. सच्चाई का अनुभव करने के बावजूद भी. Come on. चलिए. They chose to report to the high priest. और उन्होंने चुनाव किया कि जो प्रधान याजक है जाकर उनको बताएं. Instead of believing in Jesus, यीशु में विश्वास करने के बजाय, they aligned themselves with people who were against Jesus. और उन्होंने अपने आप को उन लोगों के साथ जोड़ लिया जो यीशु के खिलाफ में थे. How many are listening right now? ये तो सुन रहे हैं इस वक्त. In the end times, इन अंतिम समय में, there will be people like that. ऐसे लोग होंगे, who will know the truth, जो सच्चाई को तो जानेंगे, who will have experienced the truth, जिन्होंने सच्चाई का अनुभव भी कर लिया होगा, but still they will refuse the truth. लेकिन फिर भी वो सच्चाई को ठुकरा देंगे. How many are listening right now? किसे सुन रहे हैं? Now they will have excuses. देखिए उनके पास बहाने तो होंगे. ओ हमारी हमारे परंपरा, हमारी ट्रेडिशन, हमारे ये मेरे बाप दादा है. But you see, a person who knows the truth, a person who has experienced the truth, should live in the truth. देखिए वो व्यक्ति जिसने सच्चाई को जाना है, जिसे सच्चाई का अनुभव भी कर लिया है, उसे सच्चाई में जीना चाहिए. Otherwise, नहीं तो, there will be consequences. ऐसे परिणाम भुगतने पड़ेंगे. कितने लोग सुन रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? They knew that Jesus, Jesus really rose from the grave. और उन्होंने जान लिया था कि ये यीशु सचमुच मरे हुए में से जी उठा है. They must have seen Jesus. उन्होंने यीशु को देखा होगा. Oh hallelujah. Oh hallelujah. They were the first witnesses actually. और दरअसल वे पहले ही साक्ष्य थे. Come on, praise the Lord. You know, please listen to me. सुनिए ध्यान से. Jesus came out of the grave with power. और यीशु कब्र में से बाहर आया सामर्थ के साथ. It was not only with power, he came out of hell actually. और देखिए सिर्फ सामर्थ ही नहीं, हम देखते हैं कि नरक में से निकल कर आया. Come on, praise the Lord. चलिए. They saw it. उन्होंने देखा. They experienced it. उन्होंने अनुभव भी किया. But they aligned themselves with the wrong people. लेकिन फिर भी उन्होंने अपने आप को गलत लोगों से जोड़ लिया. This is one of the signs that will happen. This is one of the kind of people in end times. और देखिए ये खास तौर किस्म के लोग होंगे जो अंतिम समय में आपको मिलेंगे. Are you listening, church? आप सुन रहे हैं? Don't be like them. उनके जैसा नहीं बनना है. Today the Holy Spirit is warning us. आज पवित्र आत्मा को चेतावनी दे रहा है. Hello, are you listening right now? क्या सुन रहे हैं? You see, there are people who know the word. और देखिए ऐसे लोग मिलेंगे जो वचन को जानते हैं. They have experienced the word. They have experienced the miracles, healings, deliverance, prophecy, but they don't have anything to do with the word. देखिए उन्होंने आशकम, चंगाई, छुटकारा, भविष्यवाणी सब कुछ पाया है, लेकिन वचन के साथ उनका कुछ भी लेना देना नहीं है. Don't be like them. उनके जैसा मत बनिए. Look at somebody and say, don't be like these people. किसी को देखकर कहें इन लोगों के जैसा कभी मत बनना. You come regularly for the services. जो सभाओं के लिए तो नियमित तौर पे आते हैं. This is not your first time. ये पहली बार नहीं है आपका. You watch me. आप देखते हैं. You listen to me. आप सुनते हैं. But you don't have the word of God in your hands. लेकिन आपके हाथ में परमेश्वर का वचन नहीं है. You are like these people. आप उन लोगों के जैसे हैं. How many of you following me right? ये तो समझ रहे हैं. Today's word is a little tough. आज का वचन थोड़ा सख्त है. But it will shake you out of your sleep. लेकिन ये आपको आपकी नींद से जगा देगा. If you are a Christian, अगर आप एक मसीही हैं, and you don't have the word of God in your hand when the word of God is being preached, hello. लेकिन जब परमेश्वर का वचन प्रचार किया जाता है, तब आपके पास, आपके हाथ में बाइबल नहीं होता. Dangerous. खतरनाक. कितने लोग सुन रहे हैं मैं क्या कह रहा हूँ? आप ऐसे डॉक्टर के पास जाएंगे, you will you go to such a doctor who is probably having a big name and big degrees, but when you go to him, he said, भाई मेरे पास इंजेक्शन नहीं है, भाई मेरे पास स्टेटोस्कोप नहीं है, फिर भी मैं हाथ रख के तेरे इन्हों तपासूंगा. बोले तू घर पे जा, नहीं चाहिए तेरा डॉक्टर. कितने लोग सुन रहे हैं? हंसो मत, आपको दर्शाता ही है. I'm telling you. Think about it. सोचिए इस बारे में. Go to Isaiah chapter 6. निकालिए यशायाह का 6वां अध्याय. This is the end times church. ये अंतिम समय की बात है कलीसिया. Go to Isaiah chapter 6. यशायाह का 6वां अध्याय निकालिए. Verses 9 through 10. उसके 9वें वचन से 10वें वचन. Look what he says. देखिए वचन क्या कहता है. Now the prophet Isaiah is speaking
A prophetic word. देखिए यहाँ पे भविष्यवक्ता यशायाह जो भविष्यवक्ताई वचन बोल रहा है. He's talking. He says, "Go and tell the people." उसने कहा जा और इन लोगों से कह. Keep on hearing. सुनते ही रहो. But do not understand. मगर न समझो. Can this happen? क्या ये हो सकता है? That you keep on hearing, but you don't want to understand. कि आप लगातार सुनते रहते हैं, लेकिन आप समझना नहीं चाहते. कितने लोग सुन रहे हैं? बाजी वाले को बस समझना नहीं चाहते. डिलीवरेंस पे प्रचार होता है, लेकिन बेचारे जो लोग पहली बार आए वो डिलीवरेंस ले लेते हैं, लेकिन जो मसीह कहलाते हैं वो उसे अप्लाई नहीं करते हैं. कीप ऑन हियरिंग बट डू नॉट अंडरस्टैंड, कीप ऑन सीइंग बट डू नॉट परसीव. कितने लोग सुन रहे हैं? दिस वॉज एग्जैक्टली द सोल्जर्स एट द ग्रेव of Jesus. ये बिल्कुल उन्हीं सैनिकों के जैसे थे जो यीशु की कब्रगाह पर थे. I want you to listen very carefully. और चाहते हैं बड़े ध्यान से सुनें. Go to verse 10. दसवां वचन देखें. Look what it says. देखिए इनका वचन क्या कहता है. Make the heart of this people dull. इन लोगों का मन जो है मोटा या And their ears heavy. उनके कान भारी हों. And shut their eyes. और आंखों को बंद कर. Otherwise they will see with their eyes. They will hear with their ears. They will understand with their heart. And guess what? They will repent. They will return. And be healed. ऐसा न हो कि वे आंखों से देखें और कानों से सुनें और मन से बूझें और मन फिराएं और चंगे हो जाएं. You know, please understand this. ध्यान से समझिए. You know why people are not healed? और क्यों लोगों को चंगाई नहीं मिलती? Why people are not delivered? क्यों लोगों को छुटकारा नहीं मिलता? There is a thing over here. यहाँ पर एक चीज है. Look what it says. They shut their eyes. और देखिए वचन कहता है उन्होंने अपनी आंखों को बंद कर लिया. They shut their eyes to the reality of the word. देखिए वचन की सच्चाई से उन्होंने अपनी आंखों को बंद कर लिया. कितने लोग सुन रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ? Somebody called me and said, "Pastor, pray for me. I need deliverance." किसी ने कॉल करके कहा, "Pastor, बंजी मेरे प्रार्थना करें मुझे छुटकारे की जरूरत है." This young man, you know, John Hewak. I said, इन्होंने कहा, "Just put one of my messages, hear it, and do what it says. You'll be delivered." He says, "No, I want to meet you. I want to see you." I said, "Please, you are wasting my time." इन्होंने कहा, "मेरा एक संदेश लो, उसे चलाओ, उसे सुनो, और जो उसमें निर्देश दिए गए हैं, उसका पालन करो, तुम्हें छुटकारा मिल जाएगा." तब उसने कहा, "नहीं, नहीं, नहीं, पास्टर मुझे आपसे मिलना है. You want deliverance on your terms, but deliverance and healing is not on your terms, it is on God's terms. आपको चंगाई और छुटकारा चाहिए आपके तौर तरीके से, लेकिन आपको चंगाई छुटकारा चाहिए तो ये आपके तरीके से नहीं, परमेश्वर के तौर तरीके से. Imagine you go to the hospital. जरा कल्पना करें आप हॉस्पिटल में जाते हैं. And say, "Doctor." और कहते हैं, "डॉक्टर जी, मुझे वो ना एकदम चमकने वाली गोली दो." हेलो, क्या, कौन सी गोली दो? मैं बोले, वो मुझे वो व्हाइट गोली मत दो, एकदम चमकता ना गोली. अरे वो पॉइजन है, लेगा तो जाएगा तू. सब चीज जो चमकती है, हम जो जैसा चाहते हैं दवाई, हम हमारी पसंद की दवाई नहीं देता डॉक्टर. डॉक्टर जो दवाई देगा वो आपको लेनी पड़ेगी. कितने लोग सुन रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? नहीं, मुझे ये कड़ू दवाई नहीं चाहिए, मुझे मिट्टी दवाई चाहिए. अरे यड़े, कड़ी दवाई फिर जो ठीक करेगी. कितने लोग सुन रहे हैं मैं क्या कह रहा हूं? बाजी वाले को बोल, तुझे कड़वी दवाई मिल रही है आज. हाँ, कोई बोले मुझे देख एकदम स्टेयर दे रहे, कोई बात नहीं, फोटो हम डालेंगे. Are you listening? आप सुन रहे हैं? Yes. You see why they are not delivered? Because why they are not healed? Pastor, why you not healed? Why not delivered? Because you want healing, you want deliverance, you want blessing on your terms. No, sir. You will have to open your eyes, you will have to open your ears, and you have to open your heart. Then you will be healed, then you will be delivered. Can I have a good amen? बहुत सारे लोग कहते हैं, "पास्ट मुझे चंगाई नहीं मिल रहा है, मुझे छुटकारा नहीं मिल रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है?" देखिए, आप चंगाई छुटकारा पाना चाहते हैं आपके तौर तरीके से, लेकिन ऐसे नहीं होगा. आपको परमेश्वर के तौर तरीके से चंगाई को छुटकारे को पाना. और देखिए उसके लिए क्या जरूरी है? उसके लिए जरूरी है कि आप अपने कानों को खोलें, आपके आंखों को खोलें, आपके दिल में आप ग्रहण करें, तभी आप चंगाई छुटकारा पाएंगे. एवरी कंट्री, हर एक देश हैज डिफरेंट रूल्स, के अलग अलग नियम होते हैं, कायदे कानून होते हैं. यस और नो? लेट्स इन इंडिया, देखिए, मान लीजिए राइट हैंड ड्राइव, कम ऑन, यस और नो? We go to, you know, right hand you go. So, my brother-in-law, इनके जो जीजा, you know, they stay in Kuwait. वे कुवैत में रहते हैं. So they have a left hand drive. तो वहाँ पर left hand drive होता है. Come on, yes or no? They have left hand drive. So one day he came to India after a long time. काफी लंबे समय के बाद एक बार ऐसा हुआ कि वे भारत देश में. Somebody's car, you know, he just took it. अरे, for 10 days I'm away. He started driving. तो उन्होंने चलाना शुरू किया. And he was driving. और चला रहे थे. One fellow was coming right at him. और एक व्यक्ति सीधे राइट से आ रहे हैं. Now he's not saved, he's not born again. He opened his window, से अंधे देखता नहीं क्या? He went further, you know. फिर वो आगे गए. He's little well built, not like me, slim and trim, no, like that, you know. Kadi, no. He's huge, you know, like a wrestler. Anyway, okay, now he went front, you know. Two scooters are coming. दो स्कूटर वहां से आने लगे सामने से. तुम लोगों को दिखता नहीं क्या? Then he realized after 15 minutes. फिर 15 मिनट के बाद उनको समझ आया. They were not wrong.
वो लोग गलत नहीं है। He was driving wrong. लेकिन ये गलत तौर पे चला रहे हैं। Because this was not Kuwait, this was India. Hello. क्योंकि ये कुवैत देश नहीं है, भारत देश है। Hello, are you listening right now? Many people are like that. देखिए बहुत सारे लोग ऐसे हैं। They want to do their way. और वे अपने तरीके से करना चाहेंगे। But you see, लेकिन आप देखिए, he could have had an accident. और देखिए एक्सीडेंट हो सकता था। Many people, they want healing, they want deliverance, they want blessing. देखिए बहुत सारे लोगों को चंगाई चाहिए, छुटकारा चाहिए, आशीष चाहिए। प्रभु मैं जो बोलता हूं ऐसा कर। नहीं सर, you will have to open your eyes, you will have to open your ears and say, God, I open my heart. Immediately you will receive healing, immediately you will receive deliverance in the name of Jesus. Somebody shout hallelujah. Don't be like those soldiers. और देखिए उन सैनिकों के जैसे मत बनना। Don't be like the soldiers. उन सैनिकों के जैसे मत बनना। Everyone say, they saw. सभी लोग कहे उन्होंने देखा। They heard. उन्होंने सुना। They experienced. उन्होंने अनुभव किया। But they went with the wrong people. लेकिन गलत लोगों के साथ वो चले गए। इतना सारा देखा, अरे तेरे सामने यीशु मसीह बाहर निकला। यीशु मसीह छुपके चोर के जैसा नहीं गया, फाड़ के बाहर आ गया। हालेलुया। Are you listening right now? अब सुन रहे हैं इस वक्त। फिर भी वो लोग उधर गए। This is how some people are. इसी तरीके से कुछ लोग होते हैं। Look at somebody and say, don't be like the soldiers. किसी को देखकर के उन सैनिकों जैसा मत बनना। You know, they go back to their same old way of life. और देखिए वे अपने जीवन के उन्हीं पुराने तौर तरीकों में जाते हैं। You came out from there. आप वहाँ से निकल के आए। Now don't go back there. अब वापस वहाँ मत जाइए। Don't be like the soldiers. उन सैनिकों के जैसा मत बनना। थोड़ा सा तकलीफ आ गया, वापस उधर। अरे क्या कर रहे रे? इसका मतलब तू मसीह का था ही नहीं। किसी ने कुछ चर्च में कुछ बोला, नहीं वो लोग चर्च वाले खराब है, वो अच्छे है। तू मसीह का, तू चर्च लोगों को मत देख, तू मसीह को देख। How many feel following me right now? किसी को समझ है इस वक्त? Look at somebody and say, don't be like the soldiers. किसी को देख करके उन सैनिकों जैसा मत बनना। Okay, let's go to. Is this blessing your church? या पाशी पाशी it's a very strong word today. तो बहुत ही आज देखे। I'm telling everyone. आज सभी से कहते हैं। During worship, worship is going on. You're sitting down. और आराधना के दौरान जब आराधना का सदस्य हो रहा था, आप नीचे बैठे होते हैं। If you are my family now, I would have taught you how to score a goal. Hello, worship is not entertainment. Worship is for God. Hallelujah. आराधना get out of the studio. कोई मनोरंजन के लिए नहीं, यह परमेश्वर के लिए है। It is not a filler. और यह कोई जगह भरने के लिए नहीं। ओ बोल रहे टाइम पास के लिए थोड़ा सा कुछ हंसाने को आता है, बाद में मेन फेलो आता है, you know? No. We are worshiping the king. No wonder, listen, I don't care. You give money or you don't give money. My God will provide. नहीं नहीं सच में बोल रहा हूँ। तुम मत सोचो तुम 100 रुपया 500 रुपया डालते इसलिए मेरा मुंह बंद करेगा, ज्यादा खुलेगा। I will tell you the truth because you are called by God to serve. You have a calling of God on your life and it is my job that you enter the call of God. Can I have a good amen? और देखिए आपको बुलाया गया है परमेश्वर की सेवा करने के लिए। आपकी जिंदगी पर एक बुलाहट है और वो बुलाहट पूरी होनी चाहिए। प्रभु ने मुझसे पूछेगा, तू बहुत मस्का मारा लोगों को, बहुत हंसाया लोगों को। मैं प्रभु से बोलूंगा, प्रभु बहुत हंसाया लेकिन सीधा उठ के ढिश मारा भी मैंने। प्रेज द लॉर्ड। प्रभु की स्तुति हो। अजय लोगों को बोला, अगले बार अगले अगले टाइम से मैं वर्शिप करूंगा, बाइबल लेके आऊंगा, घर पे पढ़ूंगा। Come on, hello, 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 hello. Give Jesus a shout, somebody. Praise the Lord. Those are watching online. जो लोग ऑनलाइन देख रहे हैं। You know, don't treat this as some show. You know. ऐसा मत दिखा जैसे कोई शो चल रहा है। Worship the Lord. प्रभु की आराधना करें। Join us. जुड़ जाएं हमारे साथ। Don't sit with your legs like that. You know, अपने टांगों को ऐसा हिलाते हुए बैठ के मत देखें। Worship God. परमेश्वर की आराधना करें। God will come in your home. अब परमेश्वर आपके घर में आएगा। Somebody raise your hand and shout, I receive. कोई तो अपने हाथों चिल्ला मैं ग्रहण करता हूँ। Now verse 12, look what they said. देखिए उन्होंने क्या कहा। When they had assembled with the elders. और जब उन्होंने पुरनियों के साथ वे इकट्ठे हुए। Now see how it is happening. देखिए कैसे हो रहा है। And consulted together. और साथ में उन्होंने सम्मति की। Actually that word is the word conspired together. और दूसरे शब्दों में कहें तो वहां पर उन्होंने साजिश रचा। They gave a large sum, not just any money, a large sum. Everyone say large sum. Of what? Money to the soldiers. और देखिए आगे वचन में लिखा है कि और सिपाहियों को बहुत चांदी और पैसा दिया। You know, one place the word of God says, buy the truth, but don't sell it. और देखिए एक जगह पे पुस्तक बाइबल में लिखा है कि सच्चाई को खरीद लो और उसे बेचना नहीं। See, they sold the truth. और देखिए उन्होंने सच्चाई को बेचा। Esau sold his birthright for a bowl of soup. Come on, help me now. Esau ने देखिए एक कटोरे सूप के लिए देखिए अपना जन्मसिद्ध अधिकार बेच दिया। Come on, come on, come on, come on. Reuben sold his birthright for sex. और रूबेन ने देखिए वासना के कामों के लिए अपना जन्मसिद्ध अधिकार बेच दिया। Hello, are you listening right क्या now? सुन रहे हैं आप? Yes. जी हाँ। Judas, now please listen to me. अब सुनिए। Pastor, why are you talking like that? Listen. सुनिए।
रूबन जस्ट ही सेड अरे बर्थराइट छोड़ यार मेरा इमोशन ज्यादा है. जूडस सोल्ड जीसस द मैनिफेस्टेड वर्ड फॉर 30 पीसेस ऑफ सिल्वर. कम ऑन हेल्प मी नाउ. हम देखते यहूदा ने भी देखे ऐसा कि उसने यीशु को जो कि वचन जो प्रकट हुआ था 30 चांदी के सिक्कों में बेच दिया. 30 पीसेस ऑफ सिल्वर. कभी सोचा नहीं भाई इतने इसने इतने लोगों को पानी पे चला. देखा उसने दिस वन कॉलिन ही सॉ उसे देखा था फिर भी बेच दिया. जूडस देखो कैसा स्पिरिट है ये. पानी पे चलते हुए देखा यीशु मसीह को देखा. लाजरस को बाहर निकालते हुए यीशु मसीह को देखा. 5,000 लोगों को भीड़ को उसने रोटी तोड़ी यार. सब कुछ देखा सब वो रोटी भी खाया होगा लेकिन बेच दिया. This is how that spirit is. इसी तरीके से वो आत्मा है. हेलो सुनिए. I want to warn you. आपको चेतावनी देना चाहता हूँ. I want to warn you. आपको चेतावनी देना चाहता हूँ. Today be very careful. आज बहुत ही सावधान रहिएगा. Yes, this is a message after resurrection. What? और यही तो संदेश है कि पुनरुत्थान के थोड़ा गुस्सा आया थोड़ा सा ये हो गया चालू बेच दिया यीशु को. Really? सचमुच? God sees your heart. परमेश्वर का दिल देखता है. यीशु मसीह के पीछे चलने से हमेशा फायदा नहीं होता कभी नुकसान भी होता है लेकिन क्यों मालूम है वो नुकसान खुदा ये करता है क्योंकि देखता है बोले इसका मैंने थोड़ा सा नुकसान किया देखता क्या करता है. You will be tested. आपकी परीक्षा होगी. Hey, look at somebody. This may not be a very, you know, प्रभु तुमको उठाएगा फिर तो स्वर्ग में उठा लेना फिर. प्रभु तुमको उठाएगा. सच है एक इस दुनिया में जब हम रहते हैं थोड़ी तकलीफें आएंगी. हेलो कितने लोग सुन रहे हैं इस वक्त. सोने को फ्रिज में नहीं डाला जाता सोने को आग में डाला जाता है. खरे सोने को जो नकली सोना है उसको लाइट डालते हैं ताकि ज्यादा चमके. बैंड्रा में लिंकिंग रोड. हेलो ऑल द लेडीज आर हैप्पी. आर यू लिसनिंग चर्च. आप सुन रहे हैं कलीसिया. यू सी चर्च लिसन टू मी. सुनिए हमारी. नाउ सी दिस एंड सी व्हाट दिस सोल्जर्स डिड. और देखो सैनिकों ने क्या किया. दे सोल्ड हिम. उन्होंने बेच दिया. दे सोल्ड द ट्रूथ फॉर मनी. उन्होंने पैसों के लिए सच्चाई को बेच दिया. दे सोल्ड द ट्रूथ फॉर मनी. उन्होंने सच्चाई को बेच दिया पैसों के लिए. हेलो आर यू लिसनिंग राइट. आप क्या सुन रहे हैं इस वक्त. यू सी आप देखते हैं. दे रिजेक्टेड एंड द एल्डर्स दे रिजेक्टेड जीसस इवन आफ्टर हिज रेजरेक्शन. और देखिए वहां के जो पुरनिये लोग थे उन्होंने यीशु का पुनरुत्थान होने के बाद भी ठुकरा दिया. कम ऑन नाउ गो टू 1 Timothy 6:10. निकाले पहला तीमोथियुस 6वां अध्याय उसका 10वां वचन. व्हाट इन योर लाइफ हैव यू सोल्ड द ट्रूथ. हैव यू सोल्ड योर रिलेशनशिप विद गॉड. क्या वो चीज आपके जिंदगी में जिसे आपने बेचा है. क्या सच्चाई को आपने बेचा है. yes. क्या परमेश्वर के साथ आपका संबंध जो उसे आपने बेचा है. हैव यू सोल्ड योर कॉलिंग. क्या आपने अपनी बुलाहट को बेचा है. हाउ मेनी ऑफ यू फॉलोइंग मी राइट नाउ. कितने समझ रहे हैं. देयर वाज दिस. कैन आई शेयर दिस नाउ. क्या आपके साथ. आई होप यू विल नॉट गेट एंग्री ऑन मी. आशा करते हैं कि आप. यू डोंट होप यू विल नॉट गिव मी दैट लुक यू नो. There was a song. She's got the look. Look at me. You all have the look. Look at me. There was this girl who used to come to our meetings. Listen to this. एक लड़की के बारे में बताते हैं. वो हमारे सभा में आया करती थी. Please listen. सुनिए ध्यान से. She used to come to our meetings. वो हमारी सभा में आया करती थी. I'll tell you. बताते हैं आपको. She used to sing in the choir. आकर क्वायर में गाती थी. Now don't go through the videos. Which one is this? अब वीडियो चला के मत सोचना. पब्लिक आया देखेगा हमें. YouTube वीडियो. तभी YouTube नहीं था. टाइम पास मत कर तू. आजकल पब्लिक बहुत स्मार्ट है. कौन सा वीडियो देखेगा तू? No, there was no YouTube that time. उस समय कोई YouTube नहीं था. We were in that small hall. और हम उस छोटे हॉल में थे. She used to come. वो आया करती थी. She used to sing in the choir. आकर क्वायर में खड़ी होकर गाती. कुछ काम भी करती थी. You know, put the mats, this, that, very, very superb girl. Yeah. बहुत अच्छी लड़की. And we were to always say, God, this girl, God, you will use her. और पासवर्ड जी बताते हमेशा कहते थे कि परमेश्वर तू इनका इस्तेमाल जरूर करेगा. And a mother, father, you know, Lord, only one girl. सिर्फ एक इकलौती लड़की. Decent looking, not very beautiful, okay, but decent looking, but very smart, very, you know, I don't know how to say, intelligent. Yes. बहुत ही देखिए समझदार. Well educated. अच्छी पढ़ी लिखी. In that meeting. और उस सभा में. One boy started coming. और एक लड़का आने लगा. Now you know how this, no? और जानते हैं. Little Dinchak, you know, hello. Are you listening right now? You know, like all that style and the hair like that. Come on now. The cock cut now. Come on, help me now. Hey. चलिए मदद करें आप. थोड़ा सा wax, you know. Come on, pastor. ठीक थोड़ा. Yeah, the wax, you know. And the young guy, hello. You know the jetpack style, you know. Young guy. Yeah,
and you know how younger and this guy is to come and you know he is to also talk. देखिए वो आता है फिर. I told that girl. और देखिए इन्होंने उस लड़की से कहा. I said look. देखो. You know the truth. तुम्हें सच्चाई पता है. You have experienced the truth. तुमने सच्चाई का अनुभव किया. You know their father was a drunkard. और देखिए उनके पिताजी जो शराबी थे. दिन रात उसकी माँ उसको उठा के ले जाते थे. किधर गटर में गिरता था कुरला में किधर गटर में गिरता था उसकी माँ उसको उठा के ले आता था लेके आती थी पैंट में ही करता था सब. एंड गॉड डिलीवर्ड दैट मैन. और परमेश्वर ने इस व्यक्ति छुटकारा दिया था. कम ऑन हेलो आर यू देयर राइट नाउ. पूरा बेच देता था चीजें बेच देता था ये टीवी बेचता ये बेचा वो बेचा. यू टेलिंग आई एम टेलिंग यू द लॉर्ड ब्रॉट आउट दैट फैमिली. और आपको बता दें प्रभु ने उस परिवार को बाहर लाया था. Now this girl, और अब ये लड़की सुनिए started associating with that boy. और उस लड़के के साथ मिलजुल करने लगी. और वे choir, वो भी थोड़ा सा डिंचा है, you know, नाश्ता वास्ता ऐसा. Hello, are you there right now? क्या साथ में हैं आप? Yes, you know, yes. And one day, और एक दिन, she didn't come, he didn't come. Suddenly my antenna went up. वो लड़की आई नहीं. I'm a pastor. Don't laugh like that, you know. ऐसा मत हंसो. I'm a pastor. पासवान है. I'm not a detective. I'm a pastor. जासूस नहीं है, लेकिन पासवान है ना? I told, you know, the elders, his mother, where is she? No, she's gone extra classes. I said, extra classes, huh? I'm a pastor, hello? सुनिए. You know, security में किसको लेते हैं मालूम? जो पहले ex चोर है ना, उसको ही लेते हैं security पे. क्योंकि वो जानता है चोर कहाँ से आने वाला, क्योंकि खुद चोर था. Come on now, hello? हम लोग ने सब लफड़े करके आए, अभी हम लोग क्लास के प्रिंसिपल बन गए अभी. तो प्रिंसिपल को मत बताओ सर. सुन रहा ना? आई टोल्ड आई मेट दैट गर्ल. आई सेड नो पास्टर, यू नो गॉड प्रॉमिस एंड व्हाट ऑल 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 सो सेड शट योर माउथ. आई सेड आई नो ऑल दिस एंड बिलीव मी चर्च. और यकीन माने के लिए सर, आफ्टर वन और टू मंथ्स, और एक दो महीनों के बाद, शी स्टॉप कमिंग टू चर्च. उसने कलीसिया में आना बंद कर दिया. दे रैन अवे फ्रॉम होम. घर से भाग गए. दे गॉट मैरिड. शादी कर ली. विद इन 3 मंथ्स, 3 महीनों में शी वाज डिवोर्स्ड. उसका तलाक भी हो गया. Telling you, church. कह रहे हैं आपसे कलीसिया. She lost her calling. अपनी बुलाहट को वो गवा बैठी. They have to move from Kurla to some other place, which I don't want to name. और उनको कुरला से निकल कर कहीं और जाकर बसना पड़ा. It was a mess. और पूरी तरह से गड़बड़ी हो गई. I didn't give the full day. It was a mess. पूरी गड़बड़ी हो गई. She lost her call. अपनी बुलाहट को गवा बैठी. She lost everything. सब कुछ गवा बैठी. And today. और आज. God bless her wherever. परमेश्वर जहाँ कहीं भी हो तो उसे आशीष दे. You know the truth. आप सच्चाई को जानते. You experience it. आपने सच्चाई का अनुभव किया. But you don't want to live it. लेकिन आप उसके मुताबिक जीना नहीं चाहते. Dangerous. खतरनाक. Please understand. मेहरबानी से समझिए. What you see these soldiers? देखिए ये सैनिक लोग. Their heart was set on money. और देखिए उनका दिल जो है पैसे पर लगा हुआ था. What is your heart set on? आपका दिल किस पर लगा हुआ है? Is your heart set on the things of God? क्या आपका दिल परमेश्वर की चीजों पर लगा हुआ है? I want you to be very careful. और चाहते हैं बहुत सावधान. You know, you see, God knows what you need. देखिए परमेश्वर जानता है किस चीज की आपको जरूरत है. For a girl, for a young girl, what do you? मेरा एक दिन, you know, prince आएगा, घोड़े पे आएगा या रिक्शा में आएगा, पता नहीं कैसा आएगा. Come on, hello now. अभी घोड़ा, you know, BMC बोले, hey, बाजूले. So रिक्शा में आएगा, BMW में आएगा, बाड़े के. Come on, भालो, are you listening? Sorry, आएगा. So God knows that you need this. परमेश्वर जानते हैं कि आपको इसकी जरूरत है. Mama, I'm feeling alone. Alone मतलब किसके भी गले में मत पड़ दो. I'm telling the truth. सच्चाई बता रहे हैं आपको. वो गाना मत सुनो, lonely. अरे कोई नहीं. ऐसे सब गाना सुनो. I'm telling you guys, listen to me. Don't jump anywhere. कहीं पर भी छलांग मत मारते रहो. So what is your heart set on? तो आपका दिल किस चीज पे लगा हुआ है? Is it on name and fame? क्या ये नाम और शोहरत पाने पे? Is it on a woman or a man? क्या ये स्त्री या मर्द? Is it on money? क्या ये पैसे पे लगा हुआ है? Is it on something? या किसी और चीज पे? Be very careful. बहुत सावधान रहना. God knows what you need. परमेश्वर जानता है आपको क्या चाहिए. You need money? आपको कार चाहिए, पैसे? You need some house? आपको घर चाहिए? God will give you everything. परमेश्वर सब कुछ आपको देगा. Let your heart be set on God. लेकिन होने तो आपका दिल परमेश्वर पर लगा हो. Can I have a good amen right now? क्या अच्छा amen सुन सकते हैं? I said, can I have a good amen? मैंने पूछा क्या अच्छा amen सुन सकते हैं? Hallelujah. Hallelujah. You see these people? I want to tell you something. आप क्या कहना चाहते हैं? ये लोग. You know, can I write this down? लिख लीजिए. Satan knows what to offer you. शैतान जानता है कि आपके सामने क्या चीज पेश करे. हिंदी में सही लगा. शैतान जानता है कि तुम्हारे सामने क्या पेश करना है. You know when you go to somebody's house? देखिए जब आप किसी घर में जाते हैं. You know that host of the house, काय घेणार? और घर के जो मेजबान कहते हैं आपसे पूछते हैं क्या चाहिए, क्या लेंगे आप? सॉफ्ट घेणार के हार्ड घेणार? तुम व्हाई आर यू लाफिंग नाउ? कम ऑन, यस और नो? सॉफ्ट घेणार के हार्ड घेणार? बोले दोनों आए, तुमची चॉइस है. See, they don't know what you need. But Satan,
in the spirit realm, he has been studying you. He has been studying your weaknesses. He has been studying your father's weaknesses. He has been studying your grandfather's weaknesses. And he knows that this weakness is there in that family. So he offers you that only. And you fall for that. Can you listen to me right now? And Shaitan, look, you have been studying your life. Oh, yes. Your dad, your father, your whole bunch of people have been studying. And he knows what you should do in front of yourself. और वही वो पेश करेगा. डॉक्टर्स नो. डॉक्टर जानते हैं. डॉक्टर्स नो. आस्क एनी मेडिकल पर्सन इफ दिस सिकनेस इज देयर इन दैट पर्सन दैट मींस इट कुड हैव बीन इन हिज फादर एंड कम ऑन हेल्प मी राइट नाउ. और वो जानते हैं कि अगर ये व्यक्ति में ये बीमारी तो इसका संभव है कि इसके पिताजी में रहा होगा, उसके दादा में रहा होगा. Hello, are you there? Are you there? Are you there? आप साथ में हैं? Satan knew what to offer Solomon. बोले ये पैसे से नहीं गिरेगा, ये छोकरी से गिरेगा. शैतान जानता था कि सुलेमान के सामने क्या चीज पेश करें. क्योंकि इसका बाप भी गिरा. Oh, you didn't understand. वो आप नहीं समझे. पैसे ने सोलोमन को नहीं गिराया सर, पैसे उसकी कमजोरी नहीं थी. बोले सोना कचरे जैसा था. Are you getting me what I'm saying? क्या आपको समझ में आ रहा है? Open your eyes today. आज अपनी आंखें खोलें. He Satan studies, the demon study. So that is why you see. He knows what to offer you. He knows. बोले ये पेश करने से ये गिरेगा. शैतान जानता है और देखो उसने अध्ययन किया, उसके दुष्टात्मा ने अध्ययन किया और वो जानते हैं आत्मा के आयाम में कि क्या चीज पेश करना है. हालेलुया. हालेलुया. बोले ये पैसे से नहीं गिरेगा. बोले पैसा प्रभु को देता है इसलिए पैसे से नहीं गिरेगा. बोले इस चीज से गिरेगा. अच्छा. बोले दे इसको. What is your weakness? क्या चीज है आपकी कमजोरी? Your weakness is what you set your heart on. आपकी कमजोरी वो चीज है जिस पर आपने अपना दिल लगाए रखा है. And sometimes you mask it. और कभी कभी आप नकाब लगा लेते हैं. I want to serve the Lord. मैं प्रभु की सेवा करना चाहती हूँ. Can you put the light little on me? क्या थोड़ा लाइट आप मुझ पर ज्यादा दिखाएंगे? No, because the light is more on him and less on me. क्योंकि लाइट उन पे ज्यादा है, मुझ पे कम है. So you want to serve the Lord? What has it got to do with the lights? और अरे आपने कहा कि आप प्रभु की सेवा करना चाहते हैं, तो लाइट का आपके सेवा करने से क्या लेना देना? मतलब कैमरा थोड़ा मुझ पर ही रहना, रवि पे नहीं मारना, ओके? I want to serve the Lord. मैं प्रभु की सेवा करना चाहता हूँ. तेरे को कैमरा से क्या लेना देना फिर? So you see how you mask your weakness. तो आप कैसे अपनी कमजोरियों पर नकाब लगा देते हैं? कितने लोग सुन रहे हैं? You mask your weakness. Don't mask your weakness. Bring your weakness to the Lord and say, Lord, this is my weakness. Lord, be my strength in Jesus' name. Somebody raise your hand and begin to pray for the next 5 seconds. Shabra dekele brasata. Come on, open your mouth and pray right now. This is a word from heaven. Begin to pray. Say, oh Lord, begin to pray. I give you my weakness. Raise both your hands and give your weakness to the Lord, somebody. He is your weakness. Oh, I don't want to say it. You know your weakness. Begin to pray. Begin to pray. Begin to pray. With tears and say, God, uproot that weakness. Uproot that weakness in Jesus' name. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Is your weakness alcohol? बोले ये अच्छा आदमी है, लेकिन उसके सामने शराब पेश करो, बेच देगा पूरे घर को. Are you listening right now? क्या तुम्हारी कमजोरी पैसा है? क्या तुम्हारी कमजोरी मर्द है या औरत है? क्या तुम्हारी कमजोरी हो सकता है? तुम्हारी कमजोरी अनफॉरगिवनेस है. थोड़ा सा कुछ लगे तो तुम्हारा फूक जाता है. फिर भूल जाते हो तुम्हारे रिश्ते, भूल जाते हो इतने सालों के रिश्ते. बोले उसने मुझे ऐसा बोला, छोड़ना यार. बोले नहीं, क्यों बोला, कैसे बोला, सबके सामने क्यों बोला? अरे बोल दिया, छोड़ना. यू सी, आप देखते हैं, सम ऑफ यू गेट एंग्री फॉर लिटिल थिंग्स. आप इस छोटी छोटी चीजों में आपको गुस्सा आ जाता है. मुझे सीट नहीं मिली. मरने के टाइम का सीट लेके जाएगा क्या? नो सर, नहीं चला. नो, डोंट गेट मी रॉन्ग. हेलो हेलो, गलत ना समझिएगा इस बार. आपके नाम लिख देंगे सीट पे. पीस, ये आगे नहीं मिला. प्रभु आगे से नहीं पीछे से स्टार्ट करता है. अभी आगे भी बैठो भाई लोग, नहीं तो सब पीछे जाएंगे सब लोग. Hello, hello, hello. Have you seen in some families? क्या आपने देखा कुछ परिवारों में? They are givers. उन्हें देने वाले लोग हैं. They will wash the feet. और पांव को धोएंगे. Pedicure. Example. Okay. But tell them little things. लेकिन कुछ छोटा, कुछ थोड़ी बात बोल दो. बोले तो चर्च में ऐसा क्यों बैठा है? कुछ नहीं. Hello. Is your family like that? क्या आपका परिवार ऐसा है? So Satan knows where to get you.
तो शैतान जानता है कहां से आपको पकड़ना है। I want you to be very careful. चाहते हैं बहुत ही सावधान। अगर तुम शनपति करोगे ना, प्रभु तुमको you know, प्रभु है ना कभी किसी को नीचे गिराता नहीं है, हमेशा बोलता है बेटा तू कमजोर है ना, बोल मेरे को तू कमजोर है, मैं तेरे को उठाएगा। Imagine if Judas would have said, Lord, जरा कल्पना करें अगर यहूदा ने कहा होता प्रभु, कल मैंने 500 मारा प्रभु, मैं गिनते गिनते सटका दिया 500, come on now, praise the Lord, बोले वो लोग ने दिया था ओएसएस के लिए, मार दिया साइड में, प्रभु उसको फॉरगिव करता था, praise the Lord, प्रभु से, but he never brought his weakness to God, Jesus, लेकिन कभी उसने अपनी कमजोरी को प्रभु यीशु के सामने नहीं लाया, Jesus knew the weakness of the Samaritan woman was men, hello, और यीशु जानता था सामरी औरत की कमजोरी मर्द लोग थे, and he told her, और उसने उसे कह दिया, and she changed her weakness became a strength, hallelujah, और उसने देखा अपने आप को बदल लिया, उसकी कमजोरी उसकी सामर्थ बन गई, because she went and told all the men of Samaria, क्योंकि उसने जाकर सामने के सारे मर्दों से कहा, her weakness became a strength because Jesus healed her, क्योंकि उसकी कमजोरी देखकर उसकी ताकत बन गई, क्योंकि all the men of Samaria came to Jesus, और सामने के सारे मर्द लोग यीशु के पास आए, क्या बात है, hallelujah, तुम्हारी कमजोरी सामर्थ में बदल जाएगी, because God is your strength in your weakness, somebody shout amen, परमेश्वर आपकी कमजोरी में आपकी ताकत है, कोई चिल्ला आमेन, हो सकता है दारू आपकी कमजोरी है, खुदा उसमें स्ट्रेंथ देगा ना, तो तुम जो दारू पीते उनको बचाओगे आप, हालेलुया, लिफ्ट योर हैंड एंड से आमेन राइट नाउ, आई सेड लिफ्ट योर हैंड एंड से आमेन राइट नाउ, आपने हाथ लगा चिल्ला आमेन, आर यू लिसनिंग राइट नाउ, क्या सुन रहे हो, यस, ना पैसे तुम्हारी कमजोरी है, पैसे का मेस करते हो, लेकिन खुदा की अनुग्रह आएगा तो पैसों में तुमको अनुग्रह आएगा, हालेलुया, Raise your hand. Receive in the name of Jesus. Hallelujah. I prophesy this will happen. First Timothy chapter 6. Look what it says. For the love of money. Not money. Many people say, money is the root of all evil. No, sir. Fail. Don't mess with the definitions. In school physics, I was a teacher. Physics mein thok nahi sakta, bhaiya. जो है वही लिखने का। Some people write supplements. Hello professor, I love your pants, I love your shoes. You're filling up supplements. And may God bless you. I will pray for you. Please give me some good marks. Why are you laughing? You know, because you know somebody who has done like that. क्यों आप हंसे? क्योंकि आप जानते किसी को जिसने ऐसा किया हो। Praise the Lord. प्रभु स्तुति हो। मेरे साथ भी ऐसा हुआ, कितने लोगों ने लिखा, I will fail if I will commit suicide, please give me 10 marks more. Teacher problem में है भाई। For the love of money, पैसों का लालच, is a root of all kinds of evil. सब प्रकार की बुराइयों की जड़ है। If your heart is not set on God, देखिए अगर आपका दिल परमेश्वर पर टिका हुआ नहीं है, then evil will enter your life. तो बुराई देखिए आपके जीवन में आ जाएगी। Everyone say evil will enter. सब लोग कहे बुराई। From which some have strayed from the faith in their greediness and pierced themselves with many sorrows. You see church? आप देखते कलीसिया। Many young boys. बहुत से नौजवान। Many young girls. बहुत से नौजवान। They could not control their passion. वे अपने जुनून पर देखिए काबू नहीं रख पाते। They messed up their life. और वे अपने जिंदगी को बर्बाद कर लेते हैं। They messed up their life. अपने जिंदगी को many men, many many people they could not control their passion. देखिए बहुत सारे लोग जो हैं अपने जुनून पर काबू नहीं रख पाते. I want to tell you. आपसे कहना चाहता हूँ. This man, ये लोग, they sold Jesus for some of money. उन्होंने कुछ पैसों के लिए यीशु को बेच दिया. They had the privilege. Everyone say it with me. They had the privilege to become the first witnesses. But they lost. You see, firstborn, first witness. Hello, come on. They sold it. पहला गवाह देखिए उन्होंने बेच दिया. Sold it. उन्होंने बेच दिया. You don't be like that. आप वैसे मत बनिए. Today, आज. What is your heart on? आपका दिल किस पे? That's why the Bible says, set your heart on the things of God. और इसलिए बाइबल कहती है कि अपना दिल जो है परमेश्वर की चीजों पर लगाओ. All these other things will come. और ये सारी दूसरी चीजें आ जाएंगी. A good man, a good woman. एक अच्छा आदमी, अच्छी औरत. A house. एक अच्छा घर. Money. पैसा. God knows you need it. परमेश्वर जानता है ना आपको इसकी जरूरत है। ये कपड़ों के लिए हमने प्रेयर की क्या? प्रभु एक टी-शर्ट दे प्रभु, नहीं तो मैं ऐसे ही जाएगा। नहीं। प्रभु सुबह डोसा दे। अरे प्रभु बोले डोसा क्या चटनी भी देगा तेरे को। खुदा हमारा बाप है। God knows. Lift your hands and begin to pray in the spirit. Lord, let my heart be right on you. और कहे प्रभु मेरा दिल
तुझ पर लगा रहे In the mighty name of Jesus. यीशु के सामर्थ्य नाम. Lift your hand and begin to pray. Lift your hand and begin to pray. शुरू करें, शुरू करें. Hallelujah. Hallelujah. Jekarabu zetele brahata. Begin to pray. Now we go to verse 13 and we close right now. चले तेरे वचन में जाके समाप्त करें. Now the verse point number 3. Now they are telling the soldiers what to say. और देखिए अब वे सैनिकों से कह रहे थे कि उनको क्या कहना चाहिए When your heart is not in the right place, जब आपका दिल सही चीजों पे नहीं होता your testimony will change. आपकी गवाही बदल जाएगी Hello, this is dangerous. ये बहुत खतरनाक When your heart is on the right place, और जब आपका दिल सही जगह पे your testimony will be right. आपकी गवाही सही होगी If your heart is not on the right place, अगर आपका दिल सही जगह पे नहीं your testimony will be wrong. तो आपकी गवाही गलत हो जाएगी your what you speak will be all lies. और देखिए जो आप बोलेंगे ना सब झूठ होगा Now the elders the pharisees are feeding them with lies dekhi pharisee log puri nahi log unko bata rahe now see instead of listening to god they are listening to men they are saying tell them his disciples came at night and stole him while we slept aur dekhi ve yahan pe aisa keh rahe ye kehna ki raat ko jab hum log so rahe the to uske chele aakar use chura le gaye come on now now the question is aur sawal ye uthta hai if they were sleeping agar ve so rahe the how did they know it was their disciples to kaise unko ye pata ki chele log hi aaye the सो तो आदमी कैसे मालूम पड़ सकता है कि कौन आया था कम ऑन नाउ यस दे वर स्लीपिंग सो दे आर कॉन्ट्रडिक्टिंग देयर ओन स्टेटमेंट और देखिए उनके खुद के बयान के विरुद्ध में वो बोल रहे हैं अरे अगर तू सो रहा है तेरे को मालूम कौन मालूम कि कुत्ता आया था कि आदमी आया था सो यू सी व्हेन योर हार्ट इज नॉट राइट व्हेन योर हार्ट इज नॉट ऑन गॉड यू नो योर माउथ विल बी टेकन ओवर बाय लाइज देखिए जब आपका दिल देखे सही जगह पर लगा नहीं होता तो देखिए आपके मुंह पर झूठ जो है काबू कर लेगा And when your heart is right with God, और जब आपका दिल सही परमेश्वर पर लगा होता है, Even if you don't know what to speak, और यहां तक कि आपको क्या बोलना ही भी नहीं पता God will speak through you. परमेश्वर आपके जरिए बोलेगा God will speak through you. परमेश्वर आपके जरिए For in that day God knows that what you have to speak and the Holy Spirit inside of you, the Spirit of truth will give you the right words. Come on, hallelujah. उस दिन परमेश्वर The Spirit of truth. कि क्या कहने की जरूरत है तो परमेश्वर का आत्मा जो सच्चाई का आत्मा है आपके अंदर से होके बोलने लगेगा हालेलुया माला बोलायला नाही तुझ्या मध्ये सत्याचा आत्मा आहे तो बोलणार आहे He will speak hallelujah बोलेगा He will speak वो बोलेगा Don't fear डरो मत because the spirit of truth is in you क्योंकि सत्य का आत्मा आपके अंदर है Your heart is on God आपका दिल परमेश्वर Now God will speak to you परमेश्वर आपके जरिए बोलेगा बस खड़े रहे मेरे भाई बस खड़े होना है And just open your mouth for Jesus अपना मुख खोलिए यीशु के लिए God will speak through you परमेश्वर आपके द्वारा But if your heart is not right अगर आपका दिल सही जगह पे Then all the lies will come सब झूठी बातें आएंगी Are you listening church आप सुन रहे कलीसिया Today I want to encourage you आज आपका हौसला बना चाहिए। And I want to warn you, और आपको चेतावनी भी देना चाहिए। They spoke lies, उन्होंने झूठ बोला। Because their heart had been purchased with money. क्योंकि देखिए उनका दिल पैसों से खरीद लिया गया था। Today I am telling you, because the Bible warns us, guard your heart, for out of it flows the issues of life. और देखिए बाइबल ऐसा कहती है कि अपने दिल की रक्षा करो क्योंकि इसमें से ही जीवन का सारा स्रोत निकलेगा किसकी रक्षा कर पैसे की रक्षा कर बोले प्रभु तेरे दिल की रक्षा कर तेरी आत्मा की रक्षा कर क्योंकि ये सब चीजें आएगी भाई सर सुनिए सुनिए आई वांट टू टेल यू आपसे कहना चाहते हैं दे वर फेड विद लाइज एंड दे एट दोस लाइज दे रिसीव दोस लाइज और देखिए उनके सामने झूठी बातों को पेश किया गया और उन्होंने झूठी बातों को ले लिया अपना लिया एंड लुक नाउ द कॉम्प्रोमाइज वर्स 14 14 में चलिए देखें वर्स 14 सी एंड इफ This comes to the governor's ears. We will cover you. We will make you secure. The security had become a man. It was no longer God. और देखिए उनकी सुरक्षा जो है अब इंसान बन गए थे परमेश्वर नहीं रहा. How many of you following me right now? They were at the mercy of man. Look, lift your hands and say, "I will never be at the mercy of man." और वे इंसानों के रहम करम पर थे. Verse 15. 15 वचन. Look at what it says. देखिए वचन क्या कहता है. So they took the money. तो उन्होंने पैसे लिए and they did as they were instructed और जैसा सिखाए गए थे वैसा ही किया you see when your heart is not right when you have been brought over you have no power to speak what somebody tells you you will have to speak और देखिए जब आपका दिल सही जगह पे नहीं होता है जब आपका दिल खरीद लिया गया होता है देखिए आपके पास कोई अधिकार नहीं रहेगा बोलने के लिए जैसा आपको बोला गया बोलने को वही बोलेंगे compromise with the doctrine और शिक्षण उपदेश के साथ आप समझौता कर लेंगे How many of you following me right now? कि तो समझ नहीं इस वक्त बोले अभी पैसा लिया वो तो डॉक्टर मेरे डॉक्टर जो राइट डॉक्टर नहीं बोल सकता उन्होंने जो बोला है पुस्तक दिया है उसी से बोलना है हेलो ओह यू डिडंट अंडरस्टैंड दैट्स हाउ मेनी चर्चेस fell into wrong doctrine aur isi tarah se bahut sari kalisiya jhoote updesh aur shikshan mein fas gayi because now they got the money from somewhere kyunki ab unko paise kahin se mil rahe hain support now what they are saying you have to say
अब जो वो कह रहे हैं वही आपको कहना है. How many of you following me right? ये तो समझ है इस बात. You see church? अब देखते कलीसिया. Many years back. कई साल पहले. I don't want to name it. नाम नहीं लेना चाहेंगे. I want to share this because I'm why I share this with you. Is this blessing you church? क्या आप आशीष पहुंचा रहे कलीसिया? Many years ago. कई साल पहले. I received an invitation. I won't tell you more. इनको भी निमंत्रण मिला था. ज्यादा नहीं बताएंगे. Join us. जुड़ जाओ हमारे साथ. We'll take care of everything. हम हर एक बात का ख्याल रख लेंगे. Hello. You won't believe it. अब यकीन नहीं मानेंगे. That time I did not have a scooter also. उस समय इनके पास साइकिल भी नहीं था. And as a young couple, और एक नौजवान जोड़े के रूप में, telling you what we went through. और किस दौर से गुजरे? I'm going to tell you. कह रहे हैं आपसे. What we went through. किस दौर से गुजरे? I cannot tell you. बता नहीं सकते. Because we depended only on what came from the ministry. क्योंकि हम निर्भर हो गए थे उसी चीज पर जो सेवा कैसे मिल रही है. Don't think you know. Some people are sitting over here like Suraj and all. You know, my staff is there. They know because I don't count your money. They know what comes. Now it because of Oasis, I just see the figures. I don't look at people with money. I look at people for who you are. लोगों को देखे पैसे से नहीं. My love is not based on what you give or what you don't give. Hello. सुनिए. बोले तू ज़्यादा देता तू सर पे. तू कम देता है तू घर पे. No sir. In our church, we don't put people who are giving more on front. In fact, the people who are giving more sometimes are a little behind. कभी कभी लोग जो ज्यादा देते हैं कभी कभी उनको पीछे बैठना पड़ता है थोड़ा. It's just not money. I want to tell you, church. कहना चाहते. So we got this offer. तो देखिए ये प्रस्ताव ऑफर join us. हमारे साथ जुड़ जाओ. We take care of everything. हम हर एक बातों को संभालेंगे. But just change your church name. But लेकिन बस अपनी कलीसिया का नाम बदल ले. Just add our church name to your name. And we will send you the messages. और हम we will send you the manual. संदेश भेजेंगे. Just manual preach. भेजेंगे. बस वही प्रचार करना. That's it. इतना ही. Once a year. साल में एक बार. You get a ticket. आपको टिकट मिलेगी. Fly down. उड़ान भरो. Everything will happen. सब कुछ हो जाएगा. That night we prayed. उस रात हमने प्रार्थना की. Our hearts were jumping. इनका दिल उछल रहा था. Oh, you're not listening. Young couple, एक नौजवान जोड़ा. No son, no daughter, nothing. बेटा बेटी कुछ. Broken house, leaking in 10 places. टूटा हुआ घर देखे 10 जगह से पानी टपकता है. 20-30 people. 20-30 लोग. Going to America. Oh, really? We'll take care of everything. सारी चीजों का हम पूरा ख्याल रखेंगे. That night. उस रात. I prayed. प्रार्थना की. We were so happy. हम बहुत खुश थे. Because somebody had recognized us. किसी ने तो हमको पहचाना. कोई तो हमारी इज्जत करता था. God said, "You shall not sell the truth." परमेश्वर ने कहा तुम सच्चाई को बेचोगे नहीं. I got up in the morning. सुबह उठे. And I told my wife. और इन्होंने पत्नी से कहा. God says no. परमेश्वर कहता नहीं. And a young girl. नौजवान लड़की. Of 24 years. 24 साल की. Anita, Pastor Anita got married to me when she was 23. I was 26. उनकी उम्र 23 साल की थी पासवान अनीता जी की तब. और इनकी उम्र 26 साल की तब इनकी शादी हुई थी. We were very young. एकदम नौजवान थे. 24 27 and Pastor Anita's face I remember. She said really maybe you need to pray a little more. Young girl, are you listening? I said no Anita, I heard God. She said sadly we were so sad. प्रभु को थामे रखा. Still around. अभी भी बने हुए. Still around. अभी भी बने हुए. I want to tell you. आपसे कहना चाहते हैं. Today there will be a test in your life. आपकी में सब थोड़ा बहुत परखा जाना होगा. According to your calling, आपकी बुलाहट के मुताबिक. अगर आप डॉक्टर बनना चाहते हो तो थोड़ा टेस्ट थोड़ा टफ रहता है. Come on now, hello. Come on now. अब कॉल सेंटर ज्वाइन करने के तो बोले A plus B. Come on now. Yes. अगर आपको पायलट बनना है ना तो थोड़ा टेस्ट और कठिन रहेगा. So what is your calling? आपकी बुलाहट क्या है? What is your calling? आपकी बुलाहट क्या है? नहीं अच्छा नहीं लगा. अच्छा मैसेज नहीं था ये. थोड़ा सा है ना कड़क ज्यादा था. नींद उड़ जाएगी भाई आपके आज. Verse 15. So they took the money and they did what was told to them and that became the report. My friend,
the worst part was that when they compromised, people accepted it as the truth. और देखिए बुरी बात यह है कि जब उन्होंने समझौता किया तो लोगों ने उसे अपना लिया सच्चाई के रूप में आज तक. They stopped, they became a hindrance for people to receive the gospel. वे एक अड़चन बन गए कि लोग सुसमाचार को ना पा सके. Are you a hindrance to the gospel? क्या आप सुसमाचार के लिए अड़चन हैं? Or you want to be a stepping stone for the gospel? या फिर आप सुसमाचार के लिए आगे बढ़ने का. May God make you a stepping stone for the gospel. परमेश्वर आपको सुसमाचार ऊंचा उठने वाला वो पत्थर बनाए. कभी कभी प्रभु ना हमारे मिरेकल को थोड़ा रोक के रखता है. बोले उसने गवाही दी, मेरी गवाही नहीं आ रहा. लगते लोग झूठ बोल रहे हैं. सर झूठ नहीं बोल रहे, तेरी तेरी आत्मा को थोड़ा सा हिला. बोले सबकी शादी हो रही, मेरी शादी नहीं हो रही. हो जाएगी यार, तेरे जीवन में कुछ बदली कर. ये तो बेचारा जिसे तू शादी कर रही है वो दुआई देगा. बोले प्रभु तू कहां पर है? कितने सुन रहे हैं? प्रेज द लॉर्ड. प्रभु की स्तुति हो. बोले प्रभु मुझे बच्चा क्यों नहीं दे रहा अभी तक? क्योंकि अभी तेरे को माँ के लेसन अभी सीखने हैं. बोले पैसा क्यों नहीं दे रहा है अभी? क्योंकि तेरा आईफोन का भूत नहीं जा रहा है तेरे सर से. 16 आने वाला है. पैसे आएंगे तो 16, 17, 18, 19, 20 आज ही खरीद लेगी तू. बोले ये ले पैसे, अगले साल भी बुकिंग करता हूँ. सी यू अंडरस्टैंड व्हाट आई एम सेइंग? आपको समझ आ रहा है? यस. So deal with those your weaknesses. तो उन कमजोरियों से निपटिए. And God will anoint you. और परमेश्वर आपको अभिषेक करेगा. Don't be like the soldiers. उन सैनिकों जैसा मत बनना. Lift your hands right now. Yes. हाथ उठाएं परमेश्वर के लिए. Thank you, Jesus.